तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक प्लास्टिक का ऐसा ये डिब्बा लेना है। इस पर चारों तरफ एक बोरा लेना है, जिसको हम लगा देना है। आलू की बोरी खाली हो, जूट का कट्टा हो, कुछ भी हो, इसको चारों तरफ से साबुत ही बांध देना है और सिलाई कर देना है। और इसको सिलाई करने के बाद में आपको देखो इस तरीके से दिखाई देगा, जैसे आप देख सकते हैं चारों तरफ से ऐसे। और इसको गीला कर देना है। इसको गीला करने के बाद आधा घंटा छोड़ देना है। आधा घंटा आप देखेंगे, आधे घंटे के बाद में तो आपको बहुत ही अच्छा दिखेगा और ठंडा, एकदम ठंडा पानी रहेगा इसमें। तो दोस्तों बिल्कुल फ्री में होगा ना आपका जुगाड़। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए।